मौसम की सूरत हाल से आगाह करें। कराची को सर्द हवाओं ने अपनी लपेट में ले लिया। सुबह से ही सर्द हवाओं का सिलसिला जारी है। महकमा मौसमियात के मुताबिक शहर में सर्दी की शिद्दत में इजाफे का इम्कान है। मजीद बता रहे हैं हमारे नुमाइंदे अदनान राजपूत। जी अदनान। जी बिल्कुल, कराची शहर में सुबह से ही सर्द हवाओं का सिलसिला जारी है, जिसकी वजह से शहर में सर्दी की शिद्दत भी बरकरार है। कराची शहर का इस वक्त का जो मौजूदा दर्जा हरारत है 15 डिग्री सेंटीग्रेड है। कम से कम 14 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है, जबकि दिन भर ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 28 से 30 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है। दिन के औकात में मौसम खुश्क रहेगा, तेज़ हवाओं का सिलसिला भी जारी रहेगा। जैसे जैसे शाम का वक्त करीब आता जाएगा, शहरी शिद्दत में मजीद इजाफा होता रहेगा और सर्द हवाओं का सिलसिला एक बार फिर शुरू हो जाएगा।